बेवफा गिर गई दिखा भैया किसी के ऊपर। घर को चलने बल्लू कती हमारे ऊपर ही गिर जा। हाँ ताऊ भसम कर देगी कती। फिर चमकी ओहो गाँव में घुस गई। गिरेगी बीरपाल की भैंस पर गिरेगी। उसकी भैंस पर गिरनी भी चाहिए। साला जब से 1 लाख की भैंस लाया पूरे गाँव में ही तरा रहा। ताऊ जी पापी आदमियों पर गिरायो है। अच्छा सबसे ज्यादा पापन तो मेरी बहू है। चलो भैया देखो कदी डिलीट हो गई हो सुसरी।